I think it's every challenge, what you get the responsibility, every challenge is a good and is a very healthy. So I'm enjoying with the controversy and with the different names. So it's a part of life and challenges. And how is the journey in the film industry been, not just the controversial part? So I enjoyed my time and I'm enjoying even today my shooting is going on with Indo-Iran project. So every bit of moment, I think I always eat, sleep with movies, and it's a CBFC also is a part of movies only. So it's the best way I'm enjoying my life is with the journey of movies. So how did your passion for movies come about? It's from the childhood when I saw my first movie Abana, and after that then Hindi movie Madhumati. So after that I'm enjoying every bit of the thing. My family business was yarn business, but destiny has brought me in this film industry because I was watching the movie. My father has pushed me to come for the business, and after that he has expired in 1960. So age of 10. Just I was forced to be in the business, and from there onwards because I not left my habit to watch the movies, so that has been me in the movie business in the age of 12. And from 12 onwards, when I felt that I had to buy Phool Aur Patthar in the age of 14, 1964, that time my parents didn't allow me to buy that movie. They thought that I'm bringing them on the road. So there is a costly movie, if it doesn't run, then we will be on the road. So after the success of a movie, I felt that they destroyed my dream and whatever I thought. So I left combined my joint family and I started my own business. So that was, I started from that onward, age of 14, my film journey. What inspired you? We'll ask a couple of questions from the media presence. Personally, what kind of films do you act in? See, I enjoy each and every bit of the things. It's not a particular, you have to frame that what kind of thing you have to do. Once a movie is good, you feel it's a correct screenplay, correct dialogues, and
you are doing good thing and watching movie, or you are making movie. It's the same way, you have to enjoy your work and enjoy your journey. And have you been bribed by any filmmakers in the past to rethink that kind of a thing has happened? Yeah, because people, they never leave their habits. They want to get away with the work by hook, by crook. But some good people are there in the industry who doesn't bother whom and why and where they are offering. But I got the opportunity to, somebody has offered me also. Can you give us? No, I can't say that. But how did you respond? So just I thought they want to get away with the job. So that's a, nobody is fault, because people are habitual and they have, because nobody is corrupt in this industry. But why we blame Babu and other things? Once we are feeling that our work should be done, so we don't mind to delay the things. Because of delay, we will get the other losses. So they don't mind to pay the money and get away with the things. So they are people. They don't have a shame, but they go with things. सिर्फ जो कोई प्रेसिडेंट नहीं था, सीईओ थे, सीईओ पे इल्ज़ाम हुआ, रेड हैंड पकड़े भी गए थे, और अभी तक सीबीआई की उनकी इंक्वायरी अभी तक शायद चल रही है, जो लोग अराउंड सराउंडिंग जो थे, केस अभी भी बाकी है. लेकिन आज मैं डेफिनेटली दावे के साथ कह रहा हूँ, इज़ अ ज़ीरो. आई थिंक जहाँ तक मेरी नॉलेज है और जहाँ तक मेरी जो ऑब्जर्वेशन है, यहाँ तक कि दिवाली में जो गिफ्ट वगैरह जो आती रहती है, वो भी उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया. सो आई एम प्राउड ऑफ माई स्टाफ ऑफ सीबीएफसी, विच दे आर जस्ट टेकिंग अवे, एंड दे हैव ऑल्सो टेकिंग अ न्यू चैलेंज, एंड दे हैव एक्सेप्टेड द चैलेंज, एंड दे आर डूइंग देयर डे एंड नाइट. आई थिंक वर्किंग डे वॉज फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे, नाउ ऑन द सैटरडे ऑल्सो दे आर वर्किंग, संडे ऑल्सो वर्किंग. सो आई थिंक आई एम प्राउड ऑफ देम, एंड दे आर गिविंग मी सपोर्ट एंड मेकिंग द no delay in the certification. So I think there is no corruption at all, zero corruption. आपने क्या बदलाव किया है, तभी से लेके आज आप क्या बदलाव देखते हैं? बदलाव ये सबसे पहले जो है, सबसे ज़्यादा जो पिंच होता है लोगों को सर्टिफिकेशन डिले होने में, जहाँ डिले होती है वहाँ पे करप्शन होती है और सबकी प्रॉब्लम होती है. अभी पहले सर्टिफिकेशन जो है, एज पर रूल 21 डेज में फिल्म को देखना होता है, एंड 64 डेज तक जो है आपको सर्टिफिकेट देना होता है. दैट्स अ थिंग. अगर ऑब्जर्वेशन जो है ऑडिट करे, तो वो सोचते हैं कि मतलब जो ना इसमें करप्शन है, बिकॉज ऑफ दैट दे यू हैव गिवन द सर्टिफिकेट अर्ली. दैट इज ऑल्सो इज अ पॉइंट एज पर रूल. बट आज जो सर्टिफिकेट जो ना आप अप्लाई करो, आपका दूसरे दिन तीसरे दिन टर्न आ जाता है पिक्चर देखने के लिए. अंदर प्रोड्यूसर आर नॉट रेडी, दे आर नॉट गॉट दी हैबिट, क्योंकि पहले अप्लाई करके 20 दिन पिक्चर तैयार नहीं होती थी, अप्लाई कर देते थे, बाय द टाइम दे गेट रेडी एंड उनको डेट आ जाता था. बट टुडे दे आर अप्लाइंग एंड नेक्स्ट डे वी कॉल देम फॉर द स्क्रीनिंग. सो फर्स्ट थिंग वी गॉट दी अचीवमेंट ऑफ दैट, देयर इज नो डिले एट ऑल. और दूसरी ये है कि ऑनलाइन सर्टिफिकेशन जो है, हम लोग इस पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं. टेंडर भी अभी निकाला, जो मुझे लगता है विद इन 3 मंथ्स इट विल बी इंस्टॉल. जो है सर्टिफिकेशन फिजिकल, किसी को आने की ज़रूरत नहीं है. प्रोड्यूसर कैन अप्लाई डायरेक्टली थ्रू ऑनलाइन, लाइक हाउ दे अप्लाई फॉर द पासपोर्ट एंड वीज़ा एंड अदर थिंग, सेम सिस्टम विल बी फॉलो. इवन ऑन द फीस यू कैन पे ऑनलाइन. सो दैट विल बी अ सेकेंड अचीवमेंट. थर्ड थिंग, वॉट एवर प्रोमो एंड अदर थिंग, देर वॉज अ लॉट ऑफ करप्शन इन द प्रोमो विच वी आर वॉचिंग इन द टेलीविजन. जो 30 सेकेंड एडवर्टाइज जिससे होती है, उसकी जो है जो रेट कार्ड था, दैट वॉज अ 25,000 to 10,000, 15,000 अकॉर्डिंग टू द डे वेन यू गेट. नाउ यू गेट द प्रोमो ऑन द वेरी नेक्स्ट डे. सो दैट्स ऑल अचीवमेंट. मेन थिंग इज द डिले एंड लॉट ऑफ पेंडिंग केसेज एंड अदर थिंग वॉज पेंडिंग. नाउ देयर इज नाउ वी गो डे बाय डे वर्किंग सिस्टम. उनके लिए ही सेंसिबल.
सी आप जो ना आप इंडिविजुअल बात ना करें, क्योंकि एक एजेंट के लिए बात आप कर रहे हो, जो वो मेन उसका जो काम ही वो डुप्लीकेट सर्टिफिकेशन बनाना है, 5,000 में डुप्लीकेट सर्टिफिकेट बनाता है, विच ही हैज एडमिटेड ऑन द टेलीविजन, और उसके पास बहुत सारे प्रूफ है, उसकी FIR दर्ज है, बिकॉज एक पर्टिकुलर क्रिमिनल और किसी के साथ जो ना हम बात करें, वो भी जो है ना इन दिस इशू दैट इज़ नॉट राइट, बिकॉज फर्स्ट थिंग यू हैव टू स्टडी द थिंग कि उसके बैकग्राउंड क्या है, जो डुप्लीकेट सर्टिफिकेट बना के जितनी फिल्में जो है एक्सपोर्ट होती है, जब तक उनको सर्टिफिकेट नहीं मिलता था, ही वॉज सप्लाइंग देम द डुप्लीकेट सर्टिफिकेट विद द सेम नेम अदर थिंग, इफ़ यू वॉन्ट टू गो एंड चेक ऑन द ऑनलाइन, जितनी भी पायरेसी होती है अभी भी जो है ना बहुत सारे सर्टिफिकेट जो है ना इसके बनाए हुए दिए हुए. No, why should I meet him? That is not my job. Then why did you file the complaint? Because he has done the problem in the CBFC. So, for the counter complaint, somewhere he mentions about. So, let it be. You can ask him, you ask the police, not me. Next. So, many filmmakers today have branded the board as Sanskari board, claiming that perhaps the board is behaving like a moral police. So, what is your take? I'm performing my duty. I'm working on the what the they have given me a rule book and act, so I am following that. So if I am following that, that is my job to follow that. If somebody has not followed that, so that is their problem. Because of that, they have been caught on the this thing and cases on. So whatever people call me, it's my achievement. But you think it's fair of the filmmakers to perhaps? So that is, they have to fought for that, and Benegal committee has been formed. Now they will make the rules, and according to it will go to for the further what I will get, I will follow those. Sir, in a magazine interview where I read of yours, it said that you made a statement saying that earlier filmmakers used to get away with their films because people were not following rules. See, creative journal 70% of the I'm giving the information, 70% of the movie which I have certified, when I think I came on 21st January last year, or tab se leke abhi tak 2300 movie has been cleared in only in Mumbai. Out of that, 70% of the movie has only rating system UA and without any cut and other thing. There are 3-4 producers who always, whether I am there or somebody else will come after me or before that, they were always fighting with the censor board because they feel that they are getting the mileage from the CBFC to criticize and go with the this thing, because today publicity marketing is very costly. Even print media doesn't write anything when the story is a positive. When it's a negative, you print openly and bold way, so they are getting the chance in free publicity, so there's nothing wrong in that from their part, and I don't have anything that whatever they are saying, let them say what they want to do it. So there's nothing is freedom of expression. There's always social media and other media also, when the certain percentage of the people talk about the certain things. But 98% other thing also is there. You have to give the attention on that also. Yeah. But then, so what is your idea of clean cinema then? Because see, there is not my own point of view. It's a government point of view, and what their rules has been framed by the government. Not today, from the time to time. And even this kind of projection now, which is going on, that was in 1967 also, there was a big way people industry has taken the voice on that, and Khosla committee has been formed in those days, but nothing has happened, and they have given the thing in parliament and doesn't allow that. And after that 2010-2011 Mudgal committee also has been formed, and lot of input and everything has been there, and they have given their recommendation rating system,
But government has not followed that, and it has not come, bill has not come into parliament. Now is the third time, again, things are coming up. Now let's see what is going on and what will be the result. Whatever they will frame and whatever they will give it to me, I will, if I am there, I will definitely act on that way. देखिए गैंग ऑफ वासीपुर का नाम दिया तो आपने गैंग ऑफ वासीपुर का अगर जो है ना आप देखोगे जो कट्स जो दिए थे और जिसमें गैंग ऑफ वासीपुर में भी जैसे कस वर्ड थे उसमें काटे गए थे और उसके अंदर जितनी भी एक्शन थे बहुत काटे गए थे. ऐसे तो नहीं क्लियर पिक्चर पास हो गई थी बिकॉज रियलिटी उस टाइम मीडिया इतनी फोकस में नहीं थी. आज जो है बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया 2006 में इतनी नहीं थी जिस टाइम गैंग ऑफ वासीपुर आर्ट में आई थी. आज जो है ना बहुत विजिबिलिटी है मीडिया की और बहुत से अटेंशन है उसी को लेके आज तक जो है अपना जो उसकी हैबिट है अनुराग कश्यप की पहली पिक्चर जब फिल्म बनाई थी पाँच से तब से उसकी आज पाँच आज भी रिलीज नहीं हुई है. जितनी भी लास्ट में फिल्में हुई है सबके साथ सेंसर बोर्ड के साथ उसकी फाइट थी. न कि इवन स्मोकिंग के लिए एक साल फिल्म उसकी डिले हुई कोर्ट में केस था. सो ही इज़ यूज टू ऑफ दिस काइंड ऑफ वर्किंग. सो उनके लिए उसमें भी कट्स थे. देन हाउ ही हैज़ गॉट अवे एंड हाउ द थिंग्स आर देयर इन द मूवी दैट ही नोज एंड द प्रीवियस ऑफिशियल मस्ट बी नोइंग ऑफ द थिंग्स की कैसे हुआ कैसे नहीं. उस टाइम भी बॉम्बे जो उसने यूज़ किया था उसका काटा गया था. मुंबई उसको उसने चेंज किया था. बट टुडे मुंबई इज़ नॉट सेंसर बोर्ड कट इट्स अ सेंसर. महाराष्ट्र गवर्नमेंट 95 की जो है नोटिफिकेशन है उसके अंदर उसमें ऑब्जेक्ट किया था जबकि मुंबई टाइम चेंज हुआ था. इसके बाद जो है जो भी पीरियड फिल्म थी बॉम्बे वेलवेट थी क्योंकि 1960 की फिल्म थी हमने उसमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं दिया. वी हैव क्लियर दोस बिकॉज देयर इज़ नथिंग सिंगल काइंड ऑफ थिंग जिसमें CBFC ने किसी की भी विजुअल काटी हो. जहाँ आपने कहा कि ऑस्कर वगैरह की है आप इंग्लिश मूवी और हिंदी मूवी में डेफिनेटली फ़र्क है. एक आर्टिस्टिक राज कपूर जो आर्टिस्टिक वे में फ्रेम करता है ऑस्कर की जो आप फिल्में देखोगे जिसमें आपकी लिमिटेड ऑडियंस है इंग्लिश ऑडियंस जो है वो है. बट जहाँ हिंदी रूरल में जाती है उसकी अलग बात है. जहाँ हम लोग डब फिल्में होती है जैसे इंग्लिश मूवी में दूसरे दूसरे लैंग्वेज में डब होती है वी सी द मूवी अकॉर्डिंग टू द लार्जर ऑडियंस कि हमारी ऑडियंस कौन सी फिल्म में जाएगी. इंग्लिश ऑडियंस तो डेफिनेटली दे आर इन अ डिफरेंट फ्रेमवर्क और उनकी जो क्वालिटी उसकी जो पिक्चराइजेशन एक राज कपूर की पिक्चराइजेशन एक जो है ना बी ग्रेड किसी डायरेक्टर की पिक्चराइजेशन इज डेफिनेटली फ़र्क होता है. एक आर्टिस्ट होता है एक दूसरी जो होती है कि हाउ यू टिटलेट द ऑडियंस सो दैट वल्गरिटी और ऑब्सनिटी पे जो ना ज़्यादा फोकस होता है कोई आर्टिस्टिक पे होता है. सो इट्स अ व्यूअर इट्स अ पैनल मेंबर हु विल डिसाइड कि हमको किस तरह की फिल्में मतलब जो है देखने को मिलती है और हम उसको कैसे रिएक्ट करें. या डेफिनेटली आई टोल दी दिस थिंग कि आज जो है ना जो तीन चार प्रोड्यूसर है बिकॉज मैंने कहा कि इतनी फिल्मों 2200 फिल्में सेंसर CBFC में आने के बाद 70% ऑफ द मूवी जो है वो क्लियर विदाउट एनी कट पास हुई है. उसके बाद भी जितने प्रोड्यूसर हैं जिनको कट भी दिया गया उसमें से मेरे ख्याल से नाम जो है ना सिर्फ चार या पाँच होंगे जिन्होंने इतना नॉइज डाला और मतलब इतनी जो है ना पब्लिसिटी भी हुई. उसके बाद में यू नो द फेट ऑफ द मूवीज. तो ऐसे तो नहीं है कि उन्होंने बहुत कुछ ग्रेट काम किया था जिसकी वजह से नॉइज़ हुआ था और उसके बहुत बॉक्स ऑफिस में बहुत अच्छी हो गई उनका नुकसान बिकॉज ऑफ द कट्स हो हुए. हम लोग ने भी फिल्में बनाई है हमारी भी जो है ना बहुत फिल्में जो है कट उस ज़माने में होती थी. तो इसका मतलब ये नहीं है कि बॉक्स ऑफिस में नहीं कट हुआ. शोले जैसी फिल्म बहुत कट हुआ था यहाँ तक कि एंड भी चेंज हुआ था. इसका मतलब ये तो नहीं कि फिल्म नहीं चली. आज भी हम उस क्लासिक फिल्म को याद किए जाते हैं. तो दे आर मूवीज जो उस ज़माने से लेके आज जो है उस टाइम टफ होती थी. सेंसर की एप्लीकेशन जाओ तो लगता था कि पिक्चर पास होगी ना होगी. आज SSC का एग्ज़ाम दो उतनी टेंशन नहीं होती है जितनी पिक्चर CBFC में जाती थी टेंशन होती थी. So do you think that is possible?
सी बात सुनिए, देखिए फिल्म इंडस्ट्री में रह के पायरेसी का जो ना सबसे बड़ा जो ना सबसे आवाज़ मैंने उठाई थी, आई वॉज द मेन पर्सन जो धारावाहिक जैसे जाके जो ना मैं वीडियो जाके तोड़ता था और वहाँ से पायरेसी बंद कर दी, ऑफिशियल लीगल जो है ना पायरेसी वीडियो जो है मेरी एफर्ट थी जिसकी वजह से आए थे, नारी मस्ट बी नोइंग दिस क्योंकि ये बनाते थे उस टाइम जो है। तो वो पायरेसी जो है आज थ्री इडियट जैसी फिल्म है, हम लोग 125 करोड़ की आबादी के देश है उसके अंदर आज थ्री इडियट जैसी कामयाब फिल्म जो बहुत सारी फिल्में चलती है उसकी अगर आप व्यूअरशिप देखोगे तो 3.5 करोड़ लोगों ने सिर्फ फिल्म देखी सिनेमा हॉल में। तो आज मुझे बताइए कि 125 करोड़ में 3.5 करोड़ जो है लोग खाली पब्लिक देखे तो बाकी लोगों ने कैसे देखी, या तो पायरेसी में देखी या तो टेलीविज़न में देखी। आप जिसमें जिसमें कुछ भी नहीं कटा हुआ था, सिर्फ कंट्रोवर्सी थी शिव जी के पीछे जो ना लोग बागे पीछे पड़ा हुआ था उसकी ने भी कंट्रोवर्सी क्रिएट की, इतनी हाइप क्रिएट करने के बाद कि अगर 3.5 करोड़ ही लोग पिक्चर देखते हैं बिकॉज ऑफ द आज बॉक्स ऑफिस है बिकॉज ऑफ द टिकट रेट्स आर मोर नॉट पायरेसी। आज इतनी फिल्में कंट्रोवर्सी होने के बाद में आज क्यों फिल्में नहीं चलती, थिएटर में ऑडियंस क्यों नहीं जाता जिसके अंदर कुछ भी नहीं कटा होता। तो ये बोलने की बातें होती है, हर चीज़ आप जिस दिन पिक्चर रिलीज़ होती है उससे पहले जो आपकी जो है फिल्म ऑनलाइन आपको अवेलेबल है विद डुप्लीकेट सर्टिफिकेट, और इसके बाद जो है पाकिस्तान जो है जितनी आज भी हमारे फुल इंडिया में मतलब उतने वीडियो पार्लर्स नहीं है या उतने वीडियो लाइब्रेरीज नहीं है या इतने वीडियो शॉप्स नहीं है जितनी पूरी लाहौर के अंदर और कराची के अंदर पूरी बाजार की बाजार जो है वीडियो पायरेसी अपना वीडियो कैसेट अवेलेबल है, जो पूरे वर्ल्ड को जो है वहाँ का कार्गो सिस्टम जो है 70% कार्गो जो है सिर्फ वीडियो पायरेसी के ऊपर चलता है। तो आप कैसे बोल सकते हो कि पायरेसी जो है बिकॉज ऑफ सेंसर बोर्ड है, सो आई डोंट एग्री ऑन दैट। सबकी अपनी अपनी टेस्ट होती है, आपको कुछ अच्छा लगेगा, आपको गोविंद दयालानी की फिल्म अच्छी लगेगी, किसी को श्याम बेनेगल की अच्छी लगेगी, किसी को रमेश सिप्पी की अच्छी लगेगी। सो इट्स अ माइंड एंड माइंड सेट और उस हिसाब से जो है ना आपको एंजॉय करना है। आपको मेरे जैसा आदमी जो हर टाइप की फिल्म देखता है, क्यों देखता है, बिकॉज आई एम अ फिल्म मेकर, आई हैव टू मेक द जज कि कौन सी फिल्म चलती है कौन सी नहीं चलती। मैं वो भी वॉच कर लेता हूँ जो फिल्म नहीं चलती है, और मैं नॉट सिर्फ हिंदी फिल्म देखता हूँ, मैं तेलुगू भी देखता हूँ, तमिल भी देखता हूँ, इंग्लिश भी देखता हूँ, फ्रेंच भी देखता हूँ। तो इट्स माई वे बिकॉज आई टेक आउट द टाइम टू वॉच द मूवी। मैं देखे सी डोंट आस्क मी द वेदर, आई हैव सीन एवरीथिंग। सो आई फ्रॉम द चाइल्ड फ्रॉम रशिया डॉक्टर नो टू एवरीथिंग आई वॉच, बिकॉज अगर वो फिल्म रह के वॉच नहीं करेंगे तो कौन सी वॉच करेंगे। आप पूछिए यूए में उसके किस क्यों आपने काटा, तो यूए थी इसलिए काटा, ठीक है। मैंने कहा कि बनाना बंद कर जाए कोई ऐसी फिल्म नहीं, अभी तक जितनी भी फिल्में आई है सब सर्टिफाई हो चुकी है, और जितनी भी है इवन जो है हमने जो पास नहीं की थी 15 पिक्चर थी जो 16 पिक्चर जो हमने पास नहीं की थी ट्रिब्यूनल में गई, ट्रिब्यूनल में से 13 पिक्चर उन्होंने रिजेक्ट कर दी, 3 पिक्चर उन्होंने 13 रिजेक्ट कर दी रिवाइज वर्जन करके, मतलब उन्होंने खुद काट के जो एडमिट अपना अप्लाई किया वो भी पास हो गई, 3 पिक्चर जो है ट्रिब्यूनल ने पास नहीं की जो कोर्ट में जाना है या कहीं भी जाना नहीं हुआ। बाकी जितनी भी फिल्में अभी तक जितनी भी शुरू हुई या बनी या अप्लाई हुई सब पिक्चर पास हुई है। सी जो रिलीज मैंने ऐसा नहीं कहा, आप वो आप कह रहे हो, आप कह रहे हो कि किस तरह से क्या हुआ, जो है डेफिनेटली ऑब्जेक्शनेबल चीज़ होगी वो कटेगा, नहीं कटेगा क्यों नहीं कटेगा भाई, जो गाइडलाइन के हिसाब से होगा वो कटेगा, दावे के साथ कटेगा। I have no right to changing of the freedom of expression. जिसके freedom of expression आपको पता है, आपको पहले
कंप्लीट हिस्ट्री देख लीजिए कि अपना फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है ना, आप जिसको कहते हो उस हर चीज़ में लिमिटेशन होती है, कहीं ना कहीं जो ना आपकी प्रॉब्लम होती है। आपको पता है कि इस फिल्म में क्या कटा है क्या नहीं कटा, आपको टोटल है कि आप डेटा जो है ना पहले लीजिए कि हमने क्या रखा है क्या काटा है। मुझे लगता है जितनी भी फिल्में हैं उसमें से अगर हम करें तो जो है ना 5 मिनट या 10 मिनट भी टोटल 2200 फिल्में से उसके फ्रेम नहीं कटे होंगे। सो यू हैव टू फर्स्ट ब्रिंग द रियलिटी, डोंट गो विद द व्हाट द पीपल आर से। See, at that time I was producer. Now I don't want to give you the explanation. I have not passed my clear my movies. Okay. Since you produced films in the past, do you plan to produce feature films? Yeah, I told you in the beginning that today also my shooting is. So can I talk about the film that you produced? When it will complete, you will talk, and I will also. Because I felt that he's the only leader that time when it was going on the things. लोग जितने आज leader हमने past में देखे हैं, because never I felt like admired Mr. Nehru, Indira Gandhi, then Atal Bihari Vajpayee, Lal Bahadur Shastri. After that, I felt he's a man who can deliver the thing for the India. So I felt and I feel like to do something. So I made it. Question. What is your opinion on the movie Aligarh? I have not seen the movie, but box office people have decided and given the faith of that. So my personal opinion is not counted. आपने कैसे नहीं देखी? No, मेरे के it's not. I am not the chairman. Panel members are there who and they have cleared the picture without any cut. So. And he has given the adult, because he has asked us the adult certificate and we have given him the adult certificate. After that also he has felt that, because there was only one shot was there where Vajpayee is yawning in the court and judge is telling him to be straight. So they say in the guideline, it's written there, it's a contempt of the court. And even no court will allow you on this thing. Only that cut he has been objected that I will not cut that short. So he went to tribunal. From there again he had come back to us, said I am agreed to give that cut and clear. Yeah. So there was not a single cut in that. See, मैं मतलब जो ना कन्हैया को देखा ना अनुराग को पढ़ा. Whatever they decide themselves, that is good. So do you intend on joining politics? No, nothing. It's not my cup of tea. Okay, last question. Last one. So you just spoke about Shyam Benegal in the beginning. Since he's heading the review panel, what is your personal rapport with him? See, क्योंकि मेरा जो ना on record, government has not told me to give him some feedback. What is your experience on 1 year or whatever you are facing the problem, or you are good, okay with that. So they are not asking the opinion, or they are not included in the committee. So there is no question of giving any feedback to them or anything. If there anything they ask me, I will definitely give them my opinion. And rest the thing, Shyam Benegal is a very intelligent. He knows the functioning of the CBFC. He has faced a lot of problems in his own movies. So he knows the thing. I think he will be in the right place, he will put right things. And I have a last question regarding friendships in the industry. Since you are the chairperson of the censor board, do friendships really matter and do they influence the way you censor films? So you know how much I am the enemy of the industry, and so yeah, there's no question on that. So, okay. All right. No, I'm the biggest enemy of the industry. Thank you. Thank you so much. We are the last one. Thank you. Yeah.
call you back after 5 minutes. Sir, thank you. Yeah. Who's from CNN? Yeah. Yeah. Just looking. सर अमिताभ सब्जेक्ट जो है तैयार है, उनको सुनाया बहुत पसंद है, अमिताभ को नहीं सुना है सर, अंतर ने साइकिल भी देख फॉर्म है, तो जैसे वो भी शुरू होगी, इट्स वेरी क्लोज टू माय हार्ट, इट्स अ वेरी नाइस सब्जेक्ट, तो लेट्स सी क्या वर्किंग होती है, इट विल वर्क, आई विल लेट यू नो इन फ्यूचर. हर हर मोदी के बाद आप मोदी जी के लिए और क्या बना रहे हैं? पता नहीं, जो वक्त बनवाएगा वो बना दूंगा. आप कहाँ से आए? जी, मैं बीडब्ल्यू रेडियो.